हे गाइस, मैं जल्द ही ट्रेडमिल का अनबॉक्सिंग वीडियो लेकर आने वाला हूँ। ये शॉर्ट वीडियो बनाया है और इसमें ये ट्रेडमिल 4-in-1 फीचर्स के साथ आ जाती है। पूरे फीचर्स देखने के लिए अगले वीडियो का वेट करें आप। इसमें थोड़ा लुक दिखाया है मैंने इस ट्रेडमिल मशीन का। ये मशीन है अनबॉक्सिंग करने के बाद।